हाय फ्रेंड, वेलकम टू माय ब्लॉग। कैसे हो आप लोग? अच्छे हो? हमारे यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। हमारा वीडियो अच्छा लगे तो सब लोग लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करो, और जो भी हमारे चैनल पे नए आए हों प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारा हर वीडियो आप तक आसानी से पहुँचता रहे। आज हम फ्रेंड अरौल आए थे। अरौल से अब वापस जा ही रहे हैं। बारिश होने लगी थी, आई की वजह से हमने ब्लॉग बनाओ नहीं। अब बारिश बंद है भई है थोड़ी थोड़ी, लेकिन अभी हल्की हल्की बौछार आ रही है और हमें जुकाम हुई गई है, खांसी आई रही है थोड़ी थोड़ी, और जुकाम हुई गई है फ्रेंड हमें। तो तबीयत थोड़ी अंदर से मतलब सही नहीं है। अरे दैया, रुमाल लगाए, बुस्कट उतार के लगाए ले मुँह में। मौसम बदल गो, सर्दी ऐसी होने लगी तो हमें जुकाम हुई गई, खांसी जुकाम सब हुई गो हमें। मौसम इतो बेकार, अबे तो धूप निकल आई और बूंदें पड़ रही हल्की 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 बूंदें पड़ रही और लेकिन धूप निकली है, पता नहीं क्या करिए भगवान। धूप लगी रही लेकिन पानी बरस ही रहो। और दिखावे फ्रेंड आप लोगन का इंद्रधनुष दिखाई दे। आज आप लोगन का इंद्रधनुष बनो है, लेकिन हम अबे आप लोगन का दिखाई रहे। देखो फ्रेंड, इंद्रधनुष सही से आप लोग दिखियो। देखो वो इंद्रधनुष दिखाई रहो हमें, आप लोग बहुत ध्यान से दिखियो तब दिखाई पड़िए। 7 कलर को वो था इंद्रधनुष। कमेंट में बताओ किन्ने किन्ने देखो इंद्रधनुष और कितने कलर को होत। हमने कि जब इंद्रधनुष बना था तो बारिश और ज्यादा होत है, तो इंद्रधनुष बनो है। पानी वही गंगा जी से भरिए, फिर खूब बरसाइए संजा तक। और बहुत लोग कहावत कहते हैं कि संजा धनुष सवेरे पानी। तो देखो फ्रेंड, संजय हुई गई है, 4:30 बजे है, तो सामयिक टाइम है। अब सवेरे तक पानी जरूर गिरिएगा और रात में गिरे। बताइबो आप लोगन का अगले वीडियो कि आवाज सही थी हमारे बारिश भई या नहीं भई। देखो यू कोई न अपनो मका यार जापो फट्टी से रे। देखो आप लोग जपो है कोई जापो। बारिश है इतनी ज्यादा हुई रही, बारिश ज्यादा हुई है, सड़ी जाइए बेकार हो जाइए, फिर भी अपने जानवरन का खबैया यही मारे जा भी दो। अच्छी खड़ी है, प्यार तो इतो भारी भारी है, कुछ कहे नहीं, बहुत ऊंची पता नहीं काहे मारे यू तंबू तनो है। मैं कुछ बहु गो ये है, कुछ बात है क्या? ना बोलो, मियाँ थोड़ी कह रहे बोलो ना। अभी बेचारी माई कैसे रोई रही। पिछले साल भैया डेंगू हुई गो तो लड़का का जे इनके देखो कैसे रोई रही, बहुत रोती है, ऐसी हुई गई है, कुछ पूछो ना फ्रेंड। सबको देख चुप रहा रोना। अब वो आते नहीं, कोई बदे तो कार आते। देखो बुकरियन की हेड़ी आई रही, यन बुकरियां इतनी हैं कुछ कह नहीं। पूरे गांव बुकरियां बुकरवा सब पाले हैं। बुकरियां बुकरवा भैंसा भैंसी सब है हमारे गांव। देखो बुकरियां कितनी है के बउआ? 30। देखो जरा जरा से हैं, 30 बुकरियां आके ले जा ही रहे। सही बात है भैया, सब लोग काम करत आयु रोल काली आयु चावल ये खाए ना, कोटप चावल मिला तो चावल ही चावल सब बनाई खाई रहे, तो डारे मारे घूम रहे चावल। देखो कैसे दिनामान घास ढो, इतनी ड्यूटी है तुम्हारी है? घंटा ड्यूटी है यार, यहीं ले। अच्छा हाँ, लगाई हुए प्रात है, इधर ताला लगाओ उधर ताला लगाओ, ताला ही लगाओ दिनामान। दादी माई मंदिर में देखो पूजा कर रही है, बहुत
दादी अच्छे से पूजा करती हैं, इतनी भक्ति पूजा पाठ करती हैं। कम से कम 85 साल उम्र हुई है दादी हमारी। सिया रामचंद्र जी के, राधा कृष्ण के, लक्ष्मी माता के सब लोग दर्शन करो। सब देवी देवता हैं। शनि देव महाराज की जय। सबे दिखाई रहे, दर्शन कराओ भाई। सब लोग दर्शन करो। दादी ने हमारी वो मंदिर बनवा हुआ है। हम लोग भैया मोहल्ला वाले हैं, भागी आवत जब हमारी दादी पूजा करती बड़ा अच्छो लगत। खूब प्रसाद बंटती, लड़का बच्चा भीड़ लगावत इतनी। नंबर बता दो तुम्हारा कर दो। ठीक दादी जी, हमारे YouTube चैनल को नाम है गुंजन जी का पगलापन। हमारे YouTube चैनल को नाम है गुंजन जी का पगलापन। पगलापन? हाँ, नहीं है बिटिया हमारी। गणेश जय गणेश देवा, माता जय की पार्वती, पिता महादेवा। फूल चढ़े और चढ़े मेवा, मन के भोग लगे संत करे सेवा। जय गणेश जय गणेश, चार भुजाधारी, माथे पर तिलक सोहे मूस की सवारी। आँख देख कोढ़िन को काया, बाझिन को पुत्र देत, निर्धन को माया। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जय पार्वती, पिता महादेवा। आरती जग जननी तेरी गाऊं। आरती जग जननी तेरी गाऊं। देव देवा मलार्गम सीता
मंदाल माला गुरकालिका मंदाल माला विषेकरा द्रव्यंबराय चरितंबराय नमः शिवाय नमः लक्ष्मीकान्तं चंदन की जय, बोलो भाई भक्तन की जय। भोगे लगाओ मैया आओ, भोगे लगाओ मैया, भोगे लगाओ मेरी मैया, सब अमृत हो जाए मैया। आओ भोगे लगाओ मैया, राम के ठाकुर आओ मैया, आओ भोगे लगाओ मैया। त्यागी सागे दूरे घरे खाओ मैया, आओ भोगे लगाओ मैया। लगा के मैया चली नहीं जाना, घर से दिखाओ मैया, आओ भोगे लगाओ मैया, लगाओ मैया। शमिदूर बड़ेणी भार्गव देव सधीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। अर्पणम सर्वकृष्ण अर्पणम, सर्वकृष्ण अर्पणम। दया करो जग जननी, तव अपराध क्षमा करो।
करनामा। जय जय अम्बे जय जगदम्बे, जय जय अम्बे जय जगदम्बे, जय जगदम्बे। महालक्ष्मी माता की जय, मां सरस्वती माता की जय, मां काली माता की जय, पूर्णा माता की जय, धनी माता की जय, राधा माता की जय, सियाचल माता की जय, शीतला माता की जय, तुलसी माता की जय, लक्ष्मी माता की जय, लक्ष्मी माता की सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखं भवेत्। शांति शांति। पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते, पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। सही रास्ता दिखाओ हे माता, सबके ऊपर कृपा, सबकी रक्षा। जय माता दी।